फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रतिभा और आप सबका स्वागत है प्रैट्स किचन में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे मुंबई का फेमस स्ट्रीट फूड तवा पुलाव। दोस्तों, इसको मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट किया है, थोड़ा सा और स्पाइसी और थोड़ा और चटपटा बनाया है। आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, तो दोस्तों इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं दोस्तों। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसको बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा तवा ले लिया है। आप चाहें तो कढ़ाई भी ले सकते हैं, टेस्ट बिल्कुल सेम आएगा। इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल का डाल दिया है और इसकी कुकिंग जो है वो बटर में ज़्यादा अच्छी होती है, इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच बटर का भी ऐड कर दिया है। बटर हल्का हल्का मेल्ट हो रहा है दोस्तों। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पर तेज़ ही रखी है, हाई हीट पे कुकिंग कर रही हूँ मैं। एक छोटा चम्मच जीरे का डाला है और 5 से 10 सेकंड तक जीरे को कुक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ एक प्याज, जिसको कि मैंने चॉप कर लिया है। प्याज को लगभग 1 मिनट के लिए हाई हीट पर भूनूंगी मैं। बहुत ज़्यादा प्याज को यहाँ पर नहीं भुनना है दोस्तों। आप देख सकते हैं प्याज का कलर हल्का हल्का चेंज होने लगा है। बस यहीं पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर भी मैं इसको लगभग 1 मिनट के लिए ही भूनूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है इसको। गैस की फ्लेम यहाँ पर मैंने हाई पर ही रखी है। गाजर ऐड कर दिया है मैंने एक चॉप किया हुआ। गाजर हमने यहाँ पर सबसे पहले ऐड किया है क्योंकि गाजर को गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दोस्तों, अगर आप गाजर डाल रहे हैं तो सबसे पहले सब्जियों में गाजर ही ऐड करें। साथ के साथ मैंने ऐड किया है यहाँ पर 2 टमाटर, जिसको कि मैंने चॉप कर लिया है। गैस की फ्लेम अभी भी दोस्तों हाई पर ही है। इसको हम लगभग 2 मिनट के लिए कुक करेंगे, तब तक जब तक हमारे जो टमाटर हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाएं। 2 मिनट में ही टमाटर बिल्कुल गल गया है दोस्तों, क्योंकि गैस की फ्लेम जो थी वो हाई पे थी। यहाँ पर मैंने एक उबला हुआ आलू और एक कटी हुई शिमला मिर्च डाल दी है। साथ के साथ मैंने आधा कप हरी मटर का डाल दिया है। मैंने फ्रोज़न मटर डाली है, आप चाहें तो फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है दोस्तों। और मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ इसमें नमक। स्वाद के अनुसार नमक डाला है। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाला है। आधा छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर डाला है अच्छे कलर के लिए। और 2 बड़े चम्मच मैंने भर के यहाँ पर पाव भाजी मसाला डाल दिया है। आप किसी भी ब्रांड का पाव भाजी मसाला यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, बड़ा ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें पाव भाजी मसाले का। इसको मिक्स करने के बाद लगभग 1 मिनट के लिए इसको और कुक करूँगी मैं। 2 से 3 हरी मिर्चें डाली हैं मैंने इसको एक्स्ट्रा स्पाइस अप करने के लिए, और इसको अच्छे से मिक्स करके मैं लगभग 1 मिनट के लिए और कुक कर रही हूँ। सब्जियाँ हमारी पक गई हैं, मसाला एकदम अच्छे से कुक हो चुका है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं चावल ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर 1 कप कच्चा चावल लिया था, जिसको कि अच्छे से भिगो करके मैंने उबाल लिया था। उबलने के बाद ये लगभग 2.5 कप रेडी हुआ है। तो सारा चावल मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दोस्तों, और थोड़ा थोड़ा करके मैं चावल ऐड करके इसको मिक्स कर रही हूँ, ताकि मिक्सिंग में प्रॉब्लम भी ना हो और मिक्सिंग जो हो वो काफ़ी इवन हो। इस तरीके से करके दोस्तों इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद लगभग 2 मिनट के लिए इसको अच्छे से कुक करेंगे, ताकि चावल के अंदर भी मसालों का फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से चला जाए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं बीच में वेल बना रही हूँ, थोड़ा सा गड्ढा कर रही हूँ, ताकि हम थोड़ा सा और मसाला इसमें डाल सकें, इसको और फ्लेवरफुल बना सकें। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी स्पेस क्रिएट की है और इसमें 1 बड़ा चम्मच मक्खन का डाला है। आप चाहें तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन इससे फ्लेवर और बढ़ जाता है। 1 छोटा चम्मच मैंने पाव भाजी मसाले का डाला है और गैस की फ्लेम यहाँ पर हाई ही है दोस्तों। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर पाव भाजी मसाला झटपट से कुक हो गया है, और उसके बाद मैं इसको पूरे चावल में मिक्स कर ले रही हूँ। इससे इसका फ्लेवर जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। उसके बाद फाइनली मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया का पत्ता, और अच्छी सी खटास के लिए मैं इसमें 1 नींबू का रस निचोड़ रही हूँ। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे दोस्तों। और बस दोस्तों 10 से 12 मिनट में हमारा जो तवा पुलाव है वो बनके तैयार हो जाता है। गर्मा गर्म इसको परोसें और मुझे बताएं ये रेसिपी आपको कैसी लगी। आई एम श्योर ये रेसिपी आपको पसंद ही आएगी। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ प्रैट्स किचन में।